नमस्कार दोस्तों, आज का और एक बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है। असम से आ रहा है। शुक्रवार को सुबह 10 बजे उड़ान भरा था। 12 बजे के बाद वो डिस्कनेक्ट हो गया रडार से। इसके बाद 4 दिन बीत गया, अभी तक पता नहीं चला वो जहाज़ कहाँ पर गिरा है। इंडिया का बड़ा बड़ा गवर्नमेंट एजेंसी दावा कर रहा है वो चाइना की तरफ गिरा है। वो प्लेन चाइना की तरफ क्रैश हुआ है। इसके बाद चाइना वाला कब्जा कर लिया बोल रहा है। हमारा देश का जी न्यूज़ चैनल दावा कर रहा है वो जहाज़ एलियन ने लेके चला गया। दोस्तों, जी न्यूज़ कैसे दावा कर सकते हैं एलियन ने ये हवाई जहाज़ को लेके चला गया, जैसे कि आज तक किसी ने एलियन को देखा नहीं। तो जी न्यूज़ कैसे दावा कर सकता है एलियन ने एयरक्राफ्ट को कब्जा कर लिया। दोस्तों, हवाई एयरक्राफ्ट को ढूंढने के लिए बहुत कोशिश जारी है। दिन रात भर मेहनत कर रहा है उस जहाज़ को ढूंढ के निकालने के लिए, लेकिन किसी भी तरह से कोई सुराग ही नहीं मिल रहा है। तो जहाज़ कैसे मिलेगा। दोस्तों, जी न्यूज़ जैसे दिखा रहा है एलियन ने कब्जा कर लिया उसी फ्लाइट को, लेकिन फ्लाइट के अंदर जो इंडियन आर्मी का 4 जवान था, वो घर वाला ने उसी वीडियो देखेगा तो उसका मन में क्या होगा, घर वाला का मन में। जब तक ना ये हवाई जहाज़ नहीं मिलेगा तब तक कुछ भी बोलना आसान नहीं है, क्योंकि किसी के पास एक्चुअली जानकारी ही नहीं है।